हेलो फ्रेंड्स, ये है मारुति सुजुकी आर्टिगा। इस कार की थ्रोटल बॉडी हम क्लीन करेंगे। इस कार की प्रॉब्लम है, कार अच्छे से पिकअप नहीं ले रहा है और इसका माइलेज भी बहुत कम हो गया है। 8-9 ऐसा माइलेज आ रहा है। हम पहले देखेंगे इसका कोई सिलेंडर मिसिंग है क्या, कोई सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। ऐसे चेक करते हैं एक एक इग्नाइटर का एक एक जैक खोल के आप देख सकते हो। अगर कोई भी सिलेंडर मिसिंग है तो नॉकिंग जैसा है वैसा ही रहेगा, अगर मिसिंग नहीं है तो ज़्यादा करेगा। ऐसे आप सिलेंडर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये आप चेक कर सकते हो। हम इस कार की सर्विस करेंगे, इसका थ्रोटल बॉडी, इसका प्लग, सारे सेंसर क्लीन करेंगे इस स्प्रे से। और थ्रोटल बॉडी क्लीन करने के बाद कार को स्टार्ट करके हम क्लीन करेंगे। स्प्रे देने से कार बंद पड़ जाता है और किसी को बिठाना होगा। इसका रेस 2000 रहेगा तभी ये स्टार्ट रहेगा, नहीं तो नॉकिंग करके बंद हो जाएगा। गाइस, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब